क्या तुम्हें पता है छींक रोकने से इंसान की मौत भी हो सकती है, और आंख खोल के छींक दिया तो आंख भी बाहर आ सकती है मेरे भैया। चलो समझाता हूँ कैसे। पहले ये समझना पड़ेगा हमको छींक आती क्यों है। जब भी हमारे नाक में डस्ट पार्टिकल और जम्स घुस जाते हैं तो भैया दिमाग के पास सिग्नल जाता है इनको बाहर निकालो, तो ब्रेन छींक की मदद से डस्ट को बाहर निकाल देता है। देखो जब भी हमें छींक आती है तो लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आती है, और भैया तुमने आंख खोल के छींक दिया तो इतना प्रेशर होता है तुम्हारी आंख बाहर आ सकती है। बाहर इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर लगता है, अगर तुमने छींक रोकी तो ये प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर ही रह जाएगा। इससे तुम्हारे गले में छेद हो सकता है, कान के पर्दे फट सकते हैं, आंख की नसें लाल होकर फट सकती हैं, ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है, पर मरोगे नहीं शायद।